वेलकम टू द वॉइस ऑफ कॉमन मैन न्यूज़। आम आदमी की आवाज़ में आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं समीर कुरैशी। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, आज हम आए हैं मुंबई के डोंगरी ट्रैफिक डिवीज़न के सीनियर पे हमारे साथ में है श्री नितिन गायकवाड़ सर। सो सर से हम आज जानेंगे सर, डबल हेलमेट का जो रूल है मुंबई में, ये 9 तारीख से लागू लागू हुआ है। तो सर, जैसे कि डोंगरी जो एरिया है, काफ़ी मतलब लाइक यहाँ पे लोग जो है काफ़ी मतलब अपनी मनमानी करते हैं। 9 तारीख से हम लोग पिलियन राइडर पे भी कार्रवाई कर रहे हैं। उसके लिए वैसे ऑर्डर्स इशू किए थे कि भाई 9 तारीख से हम लोग पिलियन राइडर पे भी कार्रवाई करेंगे। दूसरी बात, ये गलत मैसेज है पूरे मुंबई में कि भाई यहाँ पे डोंगरी में कार्रवाई नहीं होता है, ये नहीं होता है। तो ऐसा नहीं है। आज भी मेरा 170 हेलमेट का एक्शन है, कल 230 था। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे एक्शन नहीं होते। हम लोग हेलमेट एक्शन यहाँ पे भी करते हैं, बाकी जगह पे भी हेलमेट एक्शन चालू है। थोड़ी सी लोगों में काफ़ी लोग दिख रहे हैं कि वो डबल हेलमेट पहन के जा रहे हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं है। और जो नहीं पहन रहे हैं उनके ऊपर हम लोग कार्रवाई कर रहे हैं। और वो सब खाली उसके पीछे का एक ही मकसद है कि लोगों का सेफ्टी। एक्सीडेंट ये बोल के नहीं होता है, उस हिसाब से सेफ्टी के तौर पर सीपी साहब ने ये नया ड्राइव चालू किया है कि भाई पीछे जो बैठते हैं उन्होंने भी हेलमेट पहनना चाहिए। बाइक है, जैसा साइकिल पे हेलमेट की ज़रूरी है तो बाइक पे भी हेलमेट की ज़रूरत है। कुछ लोग तो जो बैटरी का गाड़ी है, जिनका कम वैट का है, वो सोचते हैं कि हमें हेलमेट की ज़रूरत नहीं है। जैसे अगर बैटरी की गाड़ी के ऊपर से अगर एक्सीडेंट होता है तो ऐसा नहीं है कि भाई तुम बैटरी की गाड़ी पे हो तो तुम्हारा सर नहीं फटने वाला है, उसमें भी हेलमेट की ज़रूरत है। सॉरी सर, जैसे आपने बोला, ये बिल्कुल, ये सर ने बहुत अच्छी बात बोली है। वाकई में जो बैटरी वाली गाड़ी है उसके लिए भी हेलमेट मतलब कंपलसरी मतलब करना चाहिए, भले से 20-30 स्पीड हो कुछ भी हो। अच्छा सर, मेरा आज जो एक और सर आपने जो बताया था, जैसे आज के दिन आपने कितना मतलब अपना पायलट राइडर के ऊपर मतलब कितना कार्रवाई की? वो एग्जैक्ट फिगर नहीं है, लेकिन दोनों मिला के 169 फिगर है विदाउट हेलमेट एक्शन। 169 दोनों मिला के। दोनों मिला के। अच्छा सर, और एक मेरा दूसरा सवाल है सर, हॉकिंग का। सर एक्चुअल में ना सर, ये हॉकिंग के बाद मतलब बारे में ना लोग थोड़ा कंफ्यूज है, मतलब क्लियर इशू क्या है सर? हॉकिंग का जो है ना, उसमें जो बाइक्स है, जो बाइक आती है उसमें छोटे हॉर्न रहते हैं। तो कई लोग उसमें ऑल्ट्रेशन करके उसमें बड़े हॉर्न लगा दें। उनका ये मानना है, वो खुद ही ऐसा सोचते हैं कि छोटे हॉर्न से कोई बाजू में नहीं होता है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है। लेकिन वो गलत चीज़ है। हॉर्न जो कंपनी ने दिया है उसको ही रखना है। वो अगर ऑल्ट्रेशन किया है तो उस पे ऊपर भी फ़ाइन मारते हैं। अननेसेसरीली हॉर्न, मतलब अगर मैं सिग्नल पे खड़ा हूँ, मेरा गाड़ी 5वें नंबर पे है, जैसे ही सिग्नल ग्रीन होता है तो आगे वाला उसका गाड़ी निकालेगा, उसके बाद सेकंड निकलेगा, उसके बाद थर्ड निकलेगा। ऐसा करते करते फिर मेरा गाड़ी मूव होगा। तो जब भी वो ग्रीन होता है उसके बाद मैं जो हॉर्न बजाना चालू करता हूँ वो है अननेसेसरीली हॉकिंग। तो उसमें जो फ़ाइन लगता है वो 1000 रुपये का फ़ाइन है। मतलब ज़रूरत नहीं है आपको गाड़ी में हॉर्न मारने की। उस वक्त अगर आप हॉर्न मारते हो तो उसके लिए अननेसेसरीली हॉकिंग है। ये 2 ड्राइव हम लोग कर रहे हैं, जिनके भी हॉर्न जो प्रेशर हॉर्न बोलते हैं या फिर कंपनी के हॉर्न बदल के आवाज़ ऊंची आए इसके लिए वो नया हॉर्न लगा देते हैं, गलत लगाते हैं, उसके ऊपर कार्रवाई कर रहे हैं। ओके सर, जैसे कि आपने बताया, मुझे भी मतलब लाइक मालूम पड़ा इसमें। एक्चुअली मतलब क्लियरली मुझे नहीं नहीं था कि लाइक ये हॉकिंग का मतलब क्लियरली इशू क्या है सर। और एक मेरा ये सवाल है सर, जैसे कि सब ये बुलेट बाइक है और बहुत सी बाइक है, इसमें जो बूस्टर साइलेंसर होते हैं नॉर्मली एकदम मतलब डबल टिबल आवाज़, तो उसके बारे में भी सर कुछ नियम आया है कि अभी तक ऐसा कुछ नहीं होता? उसमें भी मॉडिफिकेशन का कार्रवाई करते हैं। वो बुलेट है या फिर बाकी भी जो बाइक है उसके साइलेंसर, कंपनी के साइलेंसर अगर कोई भी चेंज करता है और उसमें नए साइलेंसर लगाता है जिस पे आवाज़ भले ही स्पीड नहीं हो लेकिन आवाज़ ज़्यादा आती है, ऐसे अगर साइलेंसर लगाते हैं तो उसमें भी मॉडिफिकेशन के चार्ज है, वो उसके ऊपर कार्रवाई की जाती है। ठीक है सर, और एक सवाल रहेगा मेरा, लास्ट सवाल रहेगा ये सर। जैसे कि मतलब मैं काफ़ी दिन से सुनते आ रहा हूँ कि लाइक ये नो एंट्री में अगर आप बाइक लेके जाते हो तो डायरेक्टली मतलब एफआईआर लिया जाता है। तो सर ये बात ने मतलब अपना आप क्या बोलना चाहेंगे? नहीं, ये भी नया एक ड्राइव है। सीपी साहब जब से आए हैं तब से उन्होंने चालू किया है कि नो एंट्री में जो भी है उनके ऊपर एफआईआर रजिस्टर करेंगे नो एंट्री का, और गाड़ी पुलिस स्टेशन में जमा की जाएगी। तो उस हिसाब से सब जगह पे काम चालू है, क्योंकि नो एंट्री का एक मेन मकसद उसके पीछे का ये है कि कोई भी अगर जो भी पैदल चल रहा है वो गाड़ी रास्ते के एक तरफ से ही देखता है।
और उसका ध्यान दूसरी तरफ नहीं रहता है, क्योंकि उस साइड से गाड़ी नहीं आएगी यही सोच के वो चलता है। ऐसे हालात में अगर कोई रॉन्ग साइड से आता है और वो जो पैदल चलने वाला जो भी है या फिर बाइक वाला जो भी है उसके साथ अगर टकराता है तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। वो इशू पूरे मुंबई में है, उस हिसाब ने साहब ने वो ड्राइव लिया है। उसके मतलब उसके लिए हम लोग वो रॉन्ग साइड का एफआईआर रजिस्टर कर रहे हैं। एफआईआर रजिस्टर करना ये मेन चीज़ नहीं है, इसमें से लोगों को समझना है कि भाई ये नहीं करना चाहिए। उसके लिए हम लोग हमारे पुलिस की जो गाड़ी है उसके जो पीए सिस्टम है उसमें से भी अनाउंसमेंट कर दे कि ये वन वे है, यहाँ से मत आओ, या फिर जितनी भी कोशिश हम लोग कर सकते हैं उतनी करते हैं। सर ये जो आपने बताया ये बहुत ही अच्छी बात लगी मुझे वाकई में। ये जो मतलब एफआईआर हो रहा है और ये मतलब लोगों की सेफ्टी के लिए मतलब इसमें कुछ भी इंसिडेंट कुछ भी एक्सीडेंट हो सकता है, तो वाकई में ये कानून मतलब एक बहुत अच्छा है। अच्छा सर, जैसे कि डोंगरी इलाका मतलब रेड जोन बोला जाता है, तो मतलब यहाँ पे जो पब्लिक है उन लोग से मतलब डबल हेलमेट को लेके आपको मतलब उन लोग कॉपरेट कर रहे हैं कि मतलब कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है? ऐसा कुछ नहीं है, ये मानना आपका ये गलत है। सब लोग ऐसा ही बोलते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हाँ, जो मतलब नॉर्मल है कि लोगों को ये चीज़ नहीं पसंद आ रही है, उनका ये कहना है कि हम लोग गली में ही हैं, बच्चे को स्कूल लेने जा रहे हैं, ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। लेकिन अगर रूल्स है तो उसको फॉलो करना है। सिंपल सी बात है कि सेफ्टी के लिए है, तो आपको अगर नज़दीकी जाना है आपको तो आप पैदल चले जाओ, वो तो आप नहीं करते हो, तो उस हिसाब से हेलमेट जो है वो पहनना कंपलसरी है। बिल्कुल सर, ये बात आपने बिल्कुल सही बोली सर। बट इसमें और एक बात मैं बोलूँगा सर, जैसे मैं अपने घर से निकला हूँ जस्ट, और घर से निकला हूँ लाइक, और मुझे जाना है समथिंग 200 मीटर और वो गली है, तो मुझे वहाँ पे भी मतलब मेरे साथ में जो पाइलोन राइडर रहेगा उससे और मुझे दोनों का हेलमेट पहनना पड़ेगा? 200 मीटर अगर आपको जाना है तो आप पैदल ही चले जाओ, सिंपल बात है। 200 मीटर के लिए भी वही रूल है, 20 मीटर के लिए भी वही रूल है, और 200 के लिए भी, 200 किलोमीटर के लिए भी वही रूल है, उसमें कुछ फ़र्क नहीं है। बिल्कुल सर, जस्ट मैंने एक सवाल पूछा था कि मतलब लाइक जैसे बहुत से लोग एक्सक्यूज़ देते हैं, मैंने भी एक बार एक्सक्यूज़ दे चुका हूँ, ये इसके लिए मैंने ये सवाल पूछा था। मतलब हर जगह मतलब हाईवे हो या कहीं भी हो, भीड़ हो या कहीं भी, मतलब सभी जगह हेलमेट पहनना जरूरी है। ठीक है सर, और कुछ बोलना चाहेंगे आप? नहीं, थैंक यू वेरी मच। ठीक है, इसी के साथ में अपना ये न्यूज़ समाप्त करते हैं और मैं सर को थैंक यू बोलता हूँ। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। द वॉइस ऑफ कॉमन मैन न्यूज़, समीर कुरैशी। थैंक यू।